हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल। सब बढ़िया और फिट फाट। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को दिखाऊंगा अपना ब्रीडिंग प्रोग्रेस, कितने बच्चे हैं और कितने बड़े हो गए हैं। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, मैं हर बार ऐसे ही निक्कर पहन के घूमता हूँ सुबह के टाइम पे। और इधर गर्मी भी बहुत तेज़ हो रही है, लेकिन यहाँ पे जो है थोड़ा शांति है। अंदर जाके इतनी गर्मी नहीं है केज के अंदर। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि कितने बड़े हो गए बच्चे। लगभग मेरे हिसाब से आज 20-21 दिन के बच्चे हो गए। 6 तारीख को फर्स्ट हैचिंग हुई थी और आज 21 दिन के करीब हो गए हैं। तो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कि कितने बड़े हो गए वो बच्चे। इनके लिए मैं दाना पानी भी लेके आ रखा हूँ, तो दाना पानी भी दूंगा इनको। उससे पहले जो है मैं इनका थोड़ा सा सेटअप कर दूँ। ये चने और गेहूँ भिगो रखे हैं। अभी मैं दिखाता हूँ आप लोगों को बच्चे। अंदर जाना होगा। हाँ भाई, हाँ। क्या हो गया? कुछ नहीं कर रहा, कुछ नहीं कर रहा, कुछ नहीं कर रहा। ये दोस्तों बच्चे इतने बड़े हो गए। एक और है। ये अभी अभी इनको दाना पानी रख देता हूँ ताकि ये इनको फीड करा लें, क्योंकि अभी इनके पोटे खाली है। दाना पानी बहुत कम है उनके पोटे में। इनको दाना पानी रख देते हैं। अच्छी तरह से धो लेना चाहिए सुबह। दोस्तों, काफ़ी हद तक बड़े हो गए हैं। वीडियो क्लोजिंग में आपको दिखाऊंगा।
देखिए आप। नमक भी गिल्ला हो गया था, इसको भी साफ़ कर लेते हैं। थोड़ा सूख जाएगा उसके बाद इसको अंदर रख देंगे, तब तक ये भीगा रहे। डब्बे को भी अंदर रख देंगे, कौवा ना ले जाए। देखिए सभी आके मज़े से खा रहे हैं। खा लो खा लो, बच्चों को भी खिलाना है। तो अभी दाना पानी रखा हुआ है, खिलाएंगे अच्छे से तो ठीक है, नहीं तो खुद ही हैंड फीड कराना पड़ेगा। चलो जब तक ये दाना पानी कर रहे हैं तब तक हम भी अपना दाना पानी कर लेते हैं।